हमारे पास एक BMW आई है, जो BMW मॉडल है 118D, मतलब 118D। इंजन नॉइज है इसमें, चेक करते हैं इसको स्टार्ट करके। पहले गाड़ी स्टार्ट कर दी है। RPM इसका आप लोगों को आवाज़ सुनाई दे रही होगी। कट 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 आवाज़ आएगी, इंजन साउंड के लिए आई है। चलिए हम आपको बाहर से दिखाते हैं कि इसमें है किस चीज़ की नॉइज। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, BMW की 118D है। ये इंजन साउंड कर रहा है। इसका बोनट खोलते हैं, गाड़ी में बैठो। गाड़ी में रेस है। दो रेस। इतना अजीब साउंड आ रहा है इसका, ऐसा लग रहा है कि देखने से समय। एक बार नीचे से हम आप लोग को सुनाते हैं। गाड़ी में बैठ जाओ सही से। हम इसको लिफ्ट के ऊपर उठाते हैं। हाँ रेस करो। नीचे से भी ऐसा साउंड लग रहा है कि यहाँ पे कुछ टकरा रहा है। पूरा सील्ड है, फिर भी इसको अभी खोल के चेक करते हैं। बस लॉक खींचो। ये है इसका साउंड से तो ऐसा पता चल रहा है कि इसका कनेक्टिंग या पिस्टन आवाज़ कर रहा है इसका, जो कटने की वजह से होता है।